गाइस कार सीखने से पहले सारी चीजें ध्यान देना पड़ता है कि हमें कि एक चीज की पहले कार के बारे में जानना जरूरी है कि अपन कौन सी कार से कार सीख रहे हैं। ये कौन सी कार है? न्यू वैगनआर है, 2021 का मॉडल है, VXI मारुति सुजुकी की कार है। तो इसमें क्या क्या इंटीरियर में रहता है सारी चीजें देख सकते हैं आप लोग कि स्टीयरिंग, ब्रेक, क्लच, ब्रेक, एक्सीलेटर, सारी चीजें रहती हैं, इंडिकेटर वगैरह, हैंड ब्रेक वगैरह, ये सारी चीजें रहती हैं जो कार चलाने में, अगर ये सारी चीजें सीख ली तो कार चलाने में बहुत आसान होता है। इनको ऑपरेट कैसे करना है ये सारी चीजें बताने वाला हूँ, तो आप वीडियो को जरूर देखिएगा। अगर चैनल पे नए तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक करिएगा, फॉलो करिएगा, बेल आइकन बटन जरूर दबाइएगा जिससे न्यू वीडियो का अपडेशन आसानी से आपको मिल सके।